जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे ऐसे बेवरे से मिलाएंगे जिसे देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, जिसमें माँ के मगरमच्छ से लेकर पापा के परी को भी दिखाने वाले हैं और हाँ साथ ही साथ जानवरों के भी कुछ फनी मोमेंट दिखाने वाले हैं। इसलिए छोटी सी वीडियो को आप अंत तक देखना, सच में मजा ही आ जाएगा। तो चलो यार वीडियो में मजे लेते हैं। अब जरा सबसे पहले तो आप इस चचा को देखो जो चेयर पे बैठने से जा रही है लेकिन बिना देखे। जरा इस चचा को देखो जो शादी में लुंगी डांस कर ही रहे थे कि तभी कुछ ऐसा हुआ ना कि क्या ही बताए। अगर कोई पापा की परी स्टेज पर जलवे भी कर रही है और कुछ ना हो, ऐसा हो सकता है क्या? जो कि ऐसे यहाँ पर ये पापा की परी नाच रही थी कि सीधे पसर गई। अगर कोई लौंडा रास्ते से जाते समय सामने देखने के बजाय अगर पापा की परी को देखने लग जाए ना, तो फिर सीन कुछ ऐसा हो सकता है। No, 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 no. यहाँ ये छिलके सेल्फी खिंचाने के लिए जैसे ही पोज देती है कि तभी फोटो खींच रहा खत्म। अगर कोई दूल्हा दुल्हन शादी करने से पहले ही फोटो खिंचवाने के लिए मरे जा रही हो और इसीलिए फोटो खिंचवाने के लिए कहीं भी पहुंच जाते हैं, जो कि ऐसे यहाँ पर यह दूल्हा दुल्हन फोटो खिंचवाने के लिए ऐसे पोज देती है ना कि बस आप देखो। खत्म। अगर ट्रेन की दरवाजा बंद कर देते हैं ना, तो फिर कुछ बेवरे ऐसे करते हैं। अगर हम इंसानों को मच्छरों की बात सुनाई देना, तो फिर सीन कुछ ऐसे हो सकता है। यूं बेवजह ही मार देते हो हमें, अकल के कच्चे हो क्या? और ही अपना घर चलाना पड़ता है, इतना नहीं समझते? छोटी बच्ची हो क्या? यहाँ दोनों बेवरे कार से जा ही रहे थे कि सामने पैर की टहनी दिखाई देती है। अब हम सोच ही रहे थे कि ये पैर की टहनी को अभी हटाने वाला है, लेकिन नहीं, ये दोनों बेवरे तो कुछ अलग ही कर बैठा। वैसे आजकल की लड़कियां हम लड़कों की तरह काफी चीजें करते हैं, लेकिन अगर लड़के कुछ कर दे तो रिएक्शन देखो। जैसे इंसान नकली दांत लगाते हैं ना, वैसे अगर कुत्ते के मुंह में नकली दांत लगा दिया जाए तो मेरे साथ अन्याय हुआ है। वैसे हम सब लड़का लड़की का प्यार तो देखे ही है, लेकिन अगर कुत्ते को प्यार हो जाए तो सीन कुछ ऐसे होने वाला है। यहाँ एडिटिंग का कमाल देखो। वैसे दोस्तों हम इंसानों को देखकर बड़े बड़े जानवर डर जाते हैं, लेकिन कभी छोटे से छोटा चीज भी पटाखा बन जाता है, जैसे कि इस मुर्गे को देख लो। तुझसे आखिरी बार पूछ रहा हूँ। स्कूल से ऐसे भागने के रिएक्शन देखो। मछली पकड़ने के लिए जाल को कैसे फेंका जाता है, जरा इस चचा से सीख लो। यहाँ ये पापा की बड़ी ऐसा स्टैंड किया ना कि सीधे पसर गई। यहाँ पर से सभी लोग इस पर आ ही रहे थे कि इस छिलके को खिंचवाना था सेल्फी, और ऐसे सेल्फी खिंचाए कि सभी याद रखेंगे। No, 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 no. अगर ट्रेन ऐसे चले तो बैठने वाले का रिएक्शन देखो। अगर किसी की बाल काट दिया जाए तो फिर ऐसा सदमा लग सकता है। यहाँ ये मौलवी साहब गजल सुना ही रहा था, जिसे सुनिए माँ के मगरमच्छ पैसे देने आते हैं, लेकिन जैसे ही हाथ बढ़ाता है पैसे देता ही नहीं है। यहाँ ये भाई साहब दातुन करते हुए खुली हवा का मजा ले ही रहा था कि तभी कुछ ऐसा हो गया। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। अब जरा इस लौंडे को देखो जो टीवी में ऐसे कपड़े उतारने का टेक्निक देख लिए कि इसके बाद ये भी ट्राई करने की सोची। No, no.
और ये भाई साहब मंत्री जी को क्या कहे जरा सुनो। नदी कटाव कर रहा था तो मंत्री जी जब मंत्री बने थे तो मंत्री जी जब देखने आए तो बोला कि ये कटान थोड़ा ना, ये धसान है, तो इसलिए मंत्री जी को खुद ही इस बार हम लोग भसा देंगे अमर विधानसभा। तो हाँ मेरे दोस्त, कैसी लगी ये वीडियो? उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर से जरूर पसंद आई होगी। इसलिए यार इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, क्योंकि आपके लिए ऐसी मजेदार वीडियोस हम लाते रहेंगे। तो चलो यार, मिलते हैं एक और नई मजेदार वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।